ये इसके साथ टच होता है जब ब्रेकर वगैरह पे या गड्ढे वगैरह पे गाड़ी चलती है तो यहाँ से साउंड आता है। तो ये साउंड आज मैं आपको क्लियर करके दिखाता हूँ ठीक कैसे होगा। ये उतारने के बाद यहाँ तक पूरी उतार लो और उसके बाद ये आराम से ऐसे हाथ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आराम से इसको ऐसे हाथ में लो और ये हाथ में आ गया। और इसमें मैंने पहले से भी कुछ रबड़ लगा रखी, ये स्पंज लगा रखी हैं। ये आपको इजीली ऑटोमोबाइल शॉप वगैरह से मिल जाएगी। और मैंने ये भी टाइट कर रखे हैं इसके सारे, इसमें स्पंज लगा के ये ढीले हो चुके हैं, इनको दोबारा से टाइट करना पड़ेगा। और ये आपको इजीली ऑटोमोबाइल शॉप वगैरह से सारी स्पंज मिल जाएंगी। तो इसको अब मैं थोड़ा सा रिपेयर करके लगा देता हूँ दोबारा से। और मैंने दोबारा से स्पंज लगा दिया और अब इसको फिट करने की कोशिश करते हैं आराम से। अपनी जगह पे ये फिट आ चुका। अब इसके लॉक कर देते हैं, लॉक इजीली हो जाते हैं हाथ। बस ये देखो अब नहीं